अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जो कविता भारत माँ के लिए कही थी, आज उसी कविता को मैं कुछ शब्दों को बदलकर आज अरावली के लिए बोल रहा हूँ। ये अरावली कोई पत्थर नहीं है, एक जीता जागता पहाड़ है। ये अर्पण की अरावली है, ये दर्पण की अरावली है, जिसके लिए हर राजस्थानी कहता है ये वंदन की अरावली है, ये अभिनंदन की अरावली है। इसका पत्थर पत्थर हमारे लिए पहाड़ है और इसका हर एक पहाड़ हमारे लिए अरावली है। हम जिएंगे तो इस अरावली के लिए और मरेंगे तो इस अरावली के लिए। तो मरने के बाद भी गंगा जल में अस्थियों को कान लगा के सुन लेना, तो एक ही आवाज आएगी, हमें इस अरावली को बचाना है। जय हिंद, भारत माता की जय।